because I'm excited. I'm excited that I'm already getting an amazing response. I think Book My Show pe kafi sare theaters already houseful hai. I just got to know from my manager, and I'm very happy and very excited that that people actually want to, you know, they actually want to go and see the film, and the houseful hona apne aap mein. I'm feeling lucky about that part. We all know how special this project is for you. You know, there were some films which you were a part of, but then comes this cinema, you know, this kind of movie, and you, I mean, right from the first frame itself, jab logon ne trailer bhi dekha, jo response aaya, uske baare mein please bata. Response bahut acha hai. Aaya mujhe karma ka. Mere expectation se zyada acha response tha. Hai. I think karibin 14-15 million views in total. Ek bahut pyara sa gana jiska sabse acha response mila hai, The Sugar Biscuit, jahan pe aap mujhe aur Shakti Kapoor ji ko jharne mein nahate hue and doing all that, you would see that. So I'm loving it, and there is another song in the film, Maula, jahan pe you would see me crying and all the twists and turns in the film and everything. So first, people thought that it is only about sexuality, and they thought, "Achha, Poonam Pandey, to probably it will be another sexual content sort of a film." But I'd like to tell everyone this, that wo hai, main deny nahi karungi, because that's what my fans expect from me, and main unko niraash nahi karna hai mujhe. But uske alawa, there's a good content, there's a good story of the film, jiska ट्रेलर का एंड सॉन्ग का उस चीज़ों को लेके अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है. शक्ति कपूर जी के साथ बहुत सारे बोल्ड सीन देखे आपके, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा उनके साथ काम करने का, क्योंकि पहली फिल्म कर रहे हैं आप उनके साथ, वो बहुत सालों से लेजेंडरी एक्टर हैं, तो उनके साथ काम करने का एक्सपीरियंस कैसा रहा? वो मुझसे ज़्यादा डरे हुए थे. आई रिमेंबर जब हम लोग जब हम इंटरमेट सीन्स कर रहे थे, तो ही वॉज आस्किंग फॉर वाटर एंड चाय, एंड ही वॉज लाइक, पूनम मेरी फैमिली देख लेगी, तो मैंने 600 फिल्में की, अभी तक मैंने कोई किसिंग सीन नहीं की मेरी पूरी लाइफ में, पता नहीं कैसे क्या रिएक्ट हो. एंड आई वाज लाइक, सर आपको कुछ चाहिए? डू यू वांट वाटर? डू यू वांट समथिंग? अरे चारी लाओ, पाई लाओ, यू नो, गिव हिम समथिंग राइट नाउ टू काम हिम डाउन, बिकॉज आई थिंक ही वॉज मोर नर्वस देन मी. एंड हम दोनों ने बहुत सपोर्टिवली, वी वर लाइक, जस्ट एक टेक करके ख़त्म कर देते, बिकॉज सेकेंड टेक पे ना जाए. इट वॉज हिम. So I was feeling like a man over there. It's like कुछ नहीं हो जाएगा, हो जाएगा. So I was doing that. So it was fun. So मतलब कह सकते हैं कि शक्ति कपूर जी को बोल्ड सीन करना सिखाया आपने इस फिल्म में? नहीं नहीं, मैं एक एक्सपीरियंस्ड महापुरुष को बोल्ड सीन करना नहीं सिखा सकती हूँ. देखिए, आप टॉपिक को कहीं और मत लेके जाइए, मैं कोई कॉन्ट्रोवर्सीज नहीं करने वाली. इज़ अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइंड. नहीं, मैंने उनको ऐसा कुछ नहीं सिखाया. बिग टाइम स्कूल टाइम से आई हैव बीन अ फैन ऑफ हिम. वो पता, क्राइम मास्टर गोगो से लेके उनकी सारी फिल्में हम लोग, आई हैव सीन कितनी बार तो सेट पे, यू नो, एज लाइक कि हम ठीक है, हमारी तो लाइन्स ठीक है, मतलब एक बार वो क्राइम मास्टर गोगो की लाइन बोल देते तो. And what an amazing guy he is. He used to say that for me to entertain me. I was like, this is so sweet. Yeah. और the journey of karma में कितना believe करती है, और इस film में karma किस तरह की होने वाली है, अगर audience को उस बारे में थोड़ा बताएं अपने किरदार के बारे में. Karma में बहुत ज़्यादा believe करती हूँ मैं, my friend. I always wanted to be an actor, apart from whatever character I am, whatever stuff I've done in my life. But that's what I always, and I don't belong from any filmy background. I don't have a godfather sitting on my head, or I don't come from a superstar's family, you know, that I would get an easy break anywhere. So today when I go out, and when 20 people click picture with me, and when they recognize me, I feel very proud of myself. So I definitely believe in karma. Rahi is karma ki baat, to I'm playing an 18-year-old in the film. और मैं खुद वैसे भी 20 साल की हूँ, 26, तो या सो इट्स अ ब्यूटिफुल स्टोरी, जहाँ पे उसकी मॉम है, उसके डैड नहीं है, बहुत ही गरीब घर की लड़की है ये, एंड शी वांट्स टू अचीव समथिंग इन लाइफ.
बहुत हार्ड वर्किंग है, शी वॉन्ट्स टू गो टू अमेरिका. तो जब एक स्लम की लड़की को अमेरिका जाने की ड्रीम्स होते हैं ना, और किस तरीके से वो उसे पूरा करने के लिए पीछे पड़ती है, एंड हाउ शक्ति कपूर जी की एंट्री होती है, दिस इज़ अ ब्यूटिफुल स्टोरी. एंड यू नो व्हेन आई सी द जर्नी ऑफ कर्मा, जब मैं कर्मा की स्टोरी देखती हूँ, तो आई समवेयर आई फील लाइक यू नो दिस इज़ सो मच कनेक्टेड टू मी, बिकॉज अबाउट मी एवरीबॉडी नोज दैट यू नो दैट पूनम पांडे, या दिस इज़ द गर्ल, शी पोस्ट पिक्चर ऑन इंस्टाग्राम एंड दैट्स हाउ वी नो हर. But nobody has no idea how much hard work I've done in my entire life to get here. So, yeah, I think it's complete hard work, my friend, for everything. मतलब फिल्म के साथ पूनम को भी, पूनम की भी थोड़ी बहुत लाइफ को. Absolutely, yeah, you will. But Poonam, your fans are watching you like this, you know, doing some bold characters in cinema. Mm-hmm. But are there any plans to do something else? You know, कुछ एक ऐसा कोई character जो ज़हन में हो, you wanted to do something that way, ऐसे कुछ है? My dream role, I want to play one biopic that's in my head since I was a kid. I always want to play Rekha Ji. Yeah, I always want to play. Aur agar wo nahi hoga to probably, I just want to play that. That's in my head always. So probably, inshallah, I would get something. But why Rekha? I mean, Unhi ka naam kyun? I've been a very big fan of her since my childhood days. And mujhe bahut log mujhe bolte hain ki, who are you inspired by? And I would say Rekha. And I'm like, yeah. But bit of Poonam Pandey there. So yeah, I like Rekha, I like Kajol. They are my favorite actors when I actually see acting and not just a fair skin coming out there and have no idea about acting, but just because she's fair, she would get the jobs, you know. And this is a bit, come on, it's a reality and we all know that. So. पूनम, लास्टली मी टू की स्टोरी जो आपको पहले भी पूछा था, तो तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर जी पे एलिगेशन लगाया था, तो मतलब वहाँ पे भी थोड़ा सा एज डिफरेंस था दोनों में, यहाँ पर भी शक्ति कपूर और आप हैं, तो मी टू स्टोरी पर लेके क्या कहना चाहेंगे, और जो बॉलीवुड में चल रहा है तो कितना फेयर मानते हैं आप इस चीज को? वेल आई एम, व्हेन इट स्टार्टेड ना, द वेरी फर्स्ट नेम नाना पाटेकर जी का जब नाम है, I had this feeling that more names are going to come out. It was very obvious. And right now I'm still having this feeling no, ki bas chingari lagi hai, abhi to aag lagna baki hai. If you ask me, like I said before, when I'm reading most of the stories, for me it's quite believable. So, and I don't know why I'm feeling this, that I don't think so that just to get some jobs or some sort of attention, I don't think that somebody would just get up and just blame a name. Though, I'm not the right person to speak on that, and of course I'm not going to give a diplomatic answer over here. There are people sitting, there are the laws and of the country, there are, they're taking care of it. Such, कितना टाइम आप छुपा सकते हो? आप अभी चिल्ला के बोल दोगे कि उसने मेरे साथ ये किया, मेरे साथ वो हुआ, एंड यू नो व्हाटएवर, बट देन द ट्रुथ हैज टू कम आउट देयर. सो आई थिंक इट विल बी आउट देयर सून, तो पता चल जाएगा कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है. आपको लगता है कि ये जो मूवमेंट जो स्टार्ट हुआ है वो कंटिन्यू होना चाहिए आगे भी? इन अ सर्टेन वे आई वुड से यस, नॉट जस्ट इन बॉलीवुड इंडस्ट्री, आई वुड थिंक ये हर एक जगह पे होना चाहिए, जो एक्चुअली हो भी रहा है. आई रेड कपल ऑफ पॉलिटिकल थिंग, आई रेड कपल ऑफ स्टफ, या सो आई थिंक या बिकॉज कहीं ना कहीं नो देन पीपल वुड थिंक ओके यू नो व्हाट, आई एम नॉट गोना से एनीथिंग बैड टू हर, प्रॉबेबली आई वोंट प्ले अराउंड विद हर, यू नो ये हो सकता है. सो पीपल वुड टेक गर्ल्स मोर सीरियसली, स्पेशली द गर्ल्स हु कम फ्रॉम आउटसाइड द इंडस्ट्री, जो उस गैंग में नहीं होते हैं जहाँ पे उनके पेरेंट्स बैठे हैं, उन्हें आप कुछ नहीं कर सकते. पर जो नई लड़कियां आती हैं बाहर से, दे आर इजी टारगेट नो, बिकॉज दे लाइक व्हाट इज यू नो आई एम अ बिग फिश, मेरा कोई बाल भी नहीं बाका कर सकता. दैट वे इज या सुपर. तो पूनम जाते थे, जो व्यूअर्स हमें देख रहे हैं उनको क्या कहना चाहिए टुमॉरो द फिल्म गोइंग टू रिलीज इन योर ओन स्टाइल एंड समथिंग मोर इन माय ओन स्टाइल? Well, I'm just going to say my film is releasing, The Journey of Karma, and I'm super super excited. Already काफ़ी सारे shows houseful हो चुके हैं, मुझे news मिली है. मैं बस यही बोलना चाहूँगी कि आप लोगों ने बहुत प्यार दिया मुझे अभी तक,
जस्ट गिव मी मोर लव, और मैं आपको भी उतना ही प्यार मेरे अंदाज में देती रहूंगी. थैंक यू थैंक यू थैंक यू. द जर्नी ऑफ कर्मा, क्या कुछ नया देखने मिलने वाला है? कल फिल्म रिलीज होने वाली है, मतलब क्या एक्साइटमेंट है, नर्वसनेस है, अगर उस बारे में कुछ शेयर करें? नहीं, बिल्कुल नर्वस नहीं है. और जो है कल पूनम पांडे जी को आप जो है एक नए अंदाज में देखेंगे, जो कि इनकी पूनम पांडे जी की जो छवि है उसके आप विपरीत बहुत ही अच्छा इस फिल्म में देखने वाले हैं. पारिवारिक फिल्म है, ऐसी कोई बात है नहीं, बहुत अच्छी फिल्म है. देखिए जो करेक्टर है पूनम पांडे जी का, वो इस फिल्म के अंदर बहुत एक गरीब लड़की का है, लेकिन उसके एम्बिशन जो है बहुत अच्छे ज़्यादा हैं, बड़े हैं. वो पूरा करने के लिए इनको कुछ कठिनाइयाँ होती हैं, तो उस एंगल से हमें देखते हुए पूनम पांडे जी कुछ थोड़े बहुत जो फिल्म का सब्जेक्ट है उसमें थोड़े बहुत बोल्ड सीन हैं, लेकिन इतने नहीं है कि वो फैमिली के साथ जाकर ना देख पाएँ या डिस्टर्ब करें. तो उस एंगल से जो है पूनम पांडे जी बेस्ट इस फिल्म के लिए च्वाइस है. देखो एक्चुअल में क्या है, शक्ति कपूर जी का बहुत पुराने एक्टर हैं, और जो उनका लुक हमने दिया है इस फिल्म के अंदर वो एक ओल्ड आदमी का, और जो उसकी हमने मतलब गेटअप जो दिया है वो उसके हिसाब से शक्ति जी इस करेक्टर के साथ जस्टिफाई कर सकते थे, तो उन्होंने किया. तो हमें ये इस फिल्म के करेक्टर के अनुसार दोनों की जोड़ी फिट लगती थी, इसलिए हमने लिया. कहानी के बारे में थोड़ा सा बताएं कि क्या कहानी. देखिए ये एक बहुत गरीब लड़की की कहानी है, जो कि परिवार से गरीब है, उसके साधन नहीं हैं पढ़ने के लिए, लेकिन उसको बड़ी कठिनाइयों का सामना करके अपने एम्बिशंस को वो पूरा करने की कोशिश करती है. उसको बड़ी तकलीफें आती हैं, लेकिन वो उनसे बड़ी पाक और साफ निकल जाती है. और जो मेन इसमें एक मैसेज भी है फिल्म के अंदर कि भी ऐसी जो लड़कियां जो समाज के अंदर हमारे यहाँ पे मान लिया फाइनेंशियली कमज़ोर हैं उनके माँ बाप, तो हमने ये कोशिश की कि भी उसके अंदर पूरे समाज को आगे बढ़ के आना चाहिए, और ऐसी गरीब लड़कियों की हमें हेल्प करनी चाहिए, गरीब परिवारों की, ताकि वो अपने सपने पूरे कर सकें, अपने उद्देश्य को पूरा कर सकें. इसलिए हमने इसके अंदर एक चीज़ और की है, ये मैं फिल्म के लिए नहीं कह रहा हूँ, ये मेरी अपनी अंतर आत्मा है कि बाकी देखो ये तो भगवान के हाथ में है कहाँ सक्सेस मिलती है कहाँ नहीं मिलती है, लेकिन मैं वचनबद्ध हूँ इस फिल्म से जो भी मेरे को आय होगी 10% इस फिल्म की आय का मैं गरीब लड़कियों के लिए, कोई भी संस्था या कोई भी डायरेक्ट गरीब परिवार हो आकर हमसे मिल सकता है, और हम उसकी पूरी पढ़ाई तक एंड तक हेल्प करेंगे.